सो हेलो गाइज, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल फ्लाइंग शॉटिंग जोन में। सो गाइज, आज हम दिल्ली हाई कोर्ट सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के एडमिट कार्ड और स्किल टेस्ट जो आपका टाइपिंग का होने वाला है 10 मिनट का, उसकी कुछ इंस्ट्रक्शंस के बारे में बात करेंगे जो डाउटफुल टाइपिंग टेस्ट में बेसिकली रहता है। तो चलिए मोटा मोटा मैं आपको इसकी ब्रीफ वो बता दूं। देखिए 2 तारीख को आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है जुलाई में, और नोएडा यूपी साइड में ही आपका सेंटर जो है वो पड़ा है। ठीक है, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में, गौतम बुद्ध नगर में। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो एक सिंगल डे यानी 2 तारीख को है, और 4800 ग्रेड पे इसका जो सैलरी है ग्रेड पे है वो 4800 ग्रेड पे है, लेवल 8। ठीक है, चलिए पहली चीज़ तो ये है कि ये आपका इंग्लिश का है और ये कंप्यूटर पे कराया जाएगा। ठीक है, 40 वर्ड्स पर मिनट में आपकी टाइपिंग होगी, यानी कि आपका टाइपिंग 40 वर्ड्स पर मिनट में आपको क्वालिफाई मिनिमम करना ही है। इससे ऊपर का आपका कितना भी स्पीड हो चलेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट नीचे नहीं होना चाहिए। तीसरी चीज़ ये है कि आपको बैक स्पेस अलाउड होगा। ठीक है, और टाइपिंग में सबसे बड़ी जो मिथ्या होती है, बहुत से लोग कहते भी हैं कि टाइपिंग में डबल स्पेस चलता है। ठीक है, उस डाउट को क्लियर करने के लिए नोटिस बहुत अच्छा है। इसमें क्लियर लिखा है कि आपको डबल स्पेस नहीं, सिंगल स्पेस ही रखना है 2 वर्डों के बीच में। ठीक है, बाकी आप करेक्शंस कर सकते हैं। अगर आपका टाइपिंग टेस्ट जो मैटर है वो कंप्लीट हो गया है, आपको लगता है 40 वर्ड्स हो गए या जो भी वो दिया जाएगा मैटर वो टाइप हो जाता है, तो आप उसको रीचेक कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम बचता है तो, यानी करेक्शन देख सकते हैं। ठीक है, पैसेज देखिए, इसमें सबसे बड़ा स्क्रॉल डाउन का प्रॉब्लम होता है। स्क्रॉल डाउन का ये ध्यान रखने का कि आपका स्क्रॉल डाउन मैटर होगा, यानी कि पैसेज का अपर पोर्शन आपको दिया जाएगा, नीचे भी पैसेजेस होंगे। तो ऐसा नहीं करना है कि आपने टाइप कर लिया और उसी को रीटाइप करें, नहीं, आपको स्क्रॉल डाउन भी देखना है, नीचे भी एक बार देख लीजिएगा और ऊपर भी। ठीक है, स्क्रॉल डाउन ज़रूर आपको मिलेगा। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको बैक स्पेस मिलेगा, और देखिए यहाँ पर क्लियरली मेंशन्ड है कि बैक स्पेस के साथ साथ आपको सिंगल स्पेस जो है 2 वर्डों के बीच में रखना है, ये लिखा है साफ साफ। ठीक है, और कुछ वर्ड्स इसमें डिसेबल्ड होंगे, जो आपकी लिस्ट सबसे लास्ट में 15 पॉइंट में दी गई है, वो आप देख सकते हैं। सो आपका जो टेस्ट है वो विंडो पर ही आपका मटेरियल होगा, यानी कि आपको फिज़िकल पेपर नहीं दिया जाएगा जिससे आपको टाइपिंग करनी है। पहली चीज़ ये है इसमें बड़ी, और दूसरा बैक स्पेस आपको अलाउड होगा, आप करेक्शन किसी भी टाइम कर सकते हैं। तीसरा 40 वर्ड्स ही आपको मिनिमम क्वालिफाइंग है, उतने ही रखने हैं। अगर आप ज़्यादा रखते हैं तो चलेगा, कम नहीं होना चाहिए। 40 वर्ड्स मिनिमम है। ठीक है, मैक्सिमम कितना हो चलेगा, नंबर नहीं है, सिर्फ क्वालिफाइंग है। चौथा आपका ये है कि कुछ कीज़ इसमें जो है डिसेबल्ड है। ठीक है, स्पेस आपको सिंगल रखना है। सो गाइज़, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। थैंक यू सो मच।